सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शिवनीति's वंडरलैंड। और अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा जहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फ गिरी थी तो अभी जाके देख लेना। पर उस बर्फ की वजह से हमारी गाड़ी पूरी तरह से लॉक हो गई है, मतलब उसका डोर ही लॉक हो गया है। अभी हम स्कूल जाने के लिए रेडी हो रहे थे और पापा ने जब गाड़ी निकाली तो डोर ही लॉक था। और मैं अभी दिखाती हूँ कि हमने उसका क्या तिकड़म लगाया है। सो ये गाड़ी हमने ओपन छोड़ी है और ये कल स्नो गिरा था, लेकिन अभी भी इतना सारा स्नो है। और यहाँ पर मुझे एक मिस्टीरियस निशान दिखा है पैर का, मुझे नहीं पता वो किसका है, शायद बिल्ली का होगा। सो फ्रेंड्स, ये पूरी तरह